Together, we can change the world. संसार बदल जाएगा। तो आज जबकि हम इतनी अच्छी संख्या में इकट्ठे हुए हैं, क्यों ना हम कुछ ऐसा करें जो युग ही बदल जाए। सिर्फ ना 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 ताली नहीं बजाने, आप बताइए आप युग बदलने के लिए रेडी हैं कि नहीं? हाँ, बहुत सारे लोग हैं जो स्टेज पे देख के जाने वाले हैं, वापस जाएंगे सबको बताएंगे कि युग बदल गया है। The fact that we are all sitting here today is a proof that we are ready to do something with ourselves. But the power is that if we create a change within ourselves, if we create a change in the way we think, we speak, we behave, we eat, we drink, we live, we work, which is all our karma, it doesn't remain just our change. That change ripples and ripples and ripples, and it changes the world. So at the Brahma Kumaris, we have a very beautiful slogan which says, Swa parivartan se vishwa parivartan hota hai. When I change, my world changes. So we don't wait for the world to change. We just take charge of changing ourselves. Because there is one law which is working always. And if we take care of that spiritual law, we probably would not need the law of the country. It is only when we forget our spiritual laws that we need a judiciary, we need a law in the country. We need somebody else to tell us what is right, what is wrong. We need somebody else to judge whether what we did was right or wrong. And what is that spiritual law? One is law of the country. But one is a spiritual law which is working always. And uski to date bhi kuch kiske haath mein hoti hai, uski date kiske haath mein hoti hai, uski judgment kaun pass karta hai, us kaun sa law hai wo, which is that spiritual law jo sara din chal raha hai. Which is the spiritual law which is working always? It doesn't stop, it's working always. Which is that spiritual law? It's the law of jaisa mera karma hoga waisa mera bhagya hoga. Aaj agar hame apna bhagya acha nahi lag raha hai, which means agar man khush nahi hai, sharir healthy nahi hai, रिश्तों में रिलेशनशिप्स में कॉन्फ्लिक्ट है, एंड सोसाइटी वी कैन सी एंड द एनवायरनमेंट वी कैन सी, दिस इज ऑल अ रिटर्न ऑफ सम कर्मस दैट वी हैव डन. दिस इज अ रिटर्न ऑफ सम कर्मस दैट वी हैव डन. नाउ टुडे वी वांट टू बी हैप्पी, वी वांट टू बी हेल्दी, वी वांट टू हैव हार्मनी इन रिलेशनशिप, वी वांट टू हैव अ वेरी ब्यूटिफुल एनवायरनमेंट, वी वांट टू हैव अ परफेक्ट वर्ल्ड. सो वी आर लुकिंग एट ओनली द कॉन्सिक्वेंसेस. Nothing out of this can change. Nothing out of this can change unless we start changing our karma. So spiritual study on a daily basis, meditation daily, just 1 hour for our own self every day to energize ourselves. You don't leave your house without charging your laptop, your iPad, your phone. How can you leave the house without charging yourself? Just energize yourself before you begin the day. And then throughout the day, if you are vibrating at a higher frequency, you will keep pulling people towards you at a higher frequency. Otherwise, you keep pulling people down towards our frequency. It's all in our hand. It's all in our hand. So can we promise an hour to ourselves today? Yes. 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 It's a new lifestyle, a sattvic lifestyle, a pure lifestyle, a right way of earning money, right way of living, right way of eating, drinking. कैसा इतना अच्छा जो कि एक राज योगी, एक जीवन ऐसा जो योगी जीवन, पवित्र जीवन, सेवा भाव का जीवन, इस कलयुगी सृष्टि को सतयुग में बदलने का जीवन,
ईश्वरीय मत और परमात्मा शक्तियों के आधार पर चलने वाला जीवन, उनकी आज स्मृति में हम सब इकट्ठे हुए हैं और इकट्ठे मिलकर इसी बात पर आपस में चर्चा की कि जब हम सब हरेक अपने अपने कर्म श्रेष्ठ करेगा तो हमारे श्रेष्ठ कर्मों से ये सृष्टि बदल जाएगी। आज हम अपने देश में जितनी भी बातें देख रहे हैं जो एक चिंता का विषय बन चुका है और हम कह रहे हैं हमारे देश का क्या होगा, हमारी सृष्टि का क्या होगा, तो वो सारी ही बातें मनुष्य आत्मा के 5 विकारों से उत्पन्न होती हैं, काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार। जब ये 5 विकार हमारे अंदर अति को पाते हैं तो वो समाज में वो सारे विकराल रूप हो जाते हैं जो आज हम देश में होते हुए देख रहे हैं। तो ज़रूरत है, बाहर परिवर्तन तभी होगा जब हम अपने अंदर परिवर्तन करेंगे। तो आइए आज प्रतिज्ञा करते हैं कि अपने संस्कारों को बदलते हैं, वो 5 विकारों को ख़त्म करके पवित्रता, सुख, शांति, सम्मान, प्यार और एकता का जीवन जीते हैं। धर्म हमें जोड़ने के लिए है, धर्म हमें यूनाइट करता है। धर्म अर्थात आत्मा का धर्म, द रिलीजन ऑफ द सोल, द रिलीजन ऑफ प्योरिटी, पीस एंड लव एंड कंपैशन एंड यूनिटी। जब हम सब मिलकर अपने उस स्वधर्म में स्थित होकर अपना जीवन जिएंगे, सही कर्म करेंगे, सारी बातों का हल निकलेगा और ये कलयुगी सृष्टि सत्ययुगी बन जाएगी। स्पिरिचुअलिटी इज अ वे ऑफ लिविंग। लेट्स गो बैक टू हु वी यूज्ड टू बी एंड लेट्स कन्वर्ट आवर इंडिया बैक इनटू वो स्वर्णिम भारत जो हम एक बार थे, वही स्वर्णिम भारत हम सबको मिलकर फिर से बनाना है। ओम शांति। Ma'am, lot of this dignity in churches are also come here. What is your thought on that? Churches also given a very good intelligence. Because हर एक का एक ही लक्ष्य है कि समाज परिवर्तन हो जाए। हर प्रोफेशन में आज हमें स्पिरिचुअल प्रिंसिपल्स की ज़रूरत है ताकि एथिक्स एक शब्द नहीं लेकिन एथिक्स एक जीवन जीने का तरीका हो जाता है। जब हम सब अपने कर्म श्रेष्ठ करेंगे तो फिर लॉ सबसे पहले यहाँ फॉलो होगा। जब लॉ यहाँ फॉलो होगा तभी देश में वो जो हमें हार्मनी चाहिए वो वापस आ जाएगी। तो आज सारे जो हमारे मेहमान हमारे साथ थे इस प्रोग्राम में, उन्होंने भी यही प्रेरणा दी कि हर एक को हैज़ टू गो बैक टू बीइंग द वर्चुअस सेल्फ दैट वी यूज्ड टू बी टू अगेन चेंज बैक इंडिया इनटू दैट गोल्डन इंडिया वी वंस वर। ओम शांति। साल का पहला महीना है और मैं इस शुभ कार्य में आई हूँ। ये पहली बार है जो मैंने शिवानी जी को सुना और जैसे मैंने कहा मेरा काम था आज, मेरी शूटिंग थी आज, लेकिन वो कैंसिल हो गई। मैं बहुत भाग्यशाली हूँ कि मैं आज यहाँ आ पाई रमेश जी के लिए इनकी श्रद्धांजलि के अवसर पर और शिवानी जी को सुना। और सही कहा उन्होंने, अगर आप अपने कर्म बदलोगे तो आप देश बदलोगे, आप दुनिया बदलोगे। और एक आदमी का वो काम है, तो ये बोलते हैं वन इज़ अ मदर ऑफ ऑल, अगर एक करेगा तो आपके पीछे 100 आएंगे, 1000 आएंगे, लाखों आएंगे, करोड़ों आएंगे। तो ये हमारे ऊपर डिपेंड करता है कि हम कैसे चले सबके साथ, हमारा कैसा व्यवहार है। इसी उम्मीद से कि हमने जो कुछ आज सुना, जैसे उन्होंने कहा सत्ययुग, जैसे हम सुना, जैसे हमने आज सुना, बस वैसे ही चलें, तो देखिए हम कैसे नहीं चेंज करेंगे सब। पहले तो अपने आप को करेंगे, फिर सबको करेंगे। थैंक यू।